I am Shweta from Veena Hearing Solution, West Punjabi Bagh, near Shivaji Bagh Metro Station. We are providing hearing solutions. हमारे पास यहाँ पर हर तरीके की टेक्नोलॉजी की न्यू लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की रिचार्जेबल हेयरिंग एड भी अवेलेबल होती है, जो कि पेशेंट की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग उनकी नीड और उनकी रिक्वायरमेंट को देखते हुए उनको सजेस्ट की जाती है। उसके हिसाब से मशीनें प्रोवाइड करती हैं। यहाँ पर कस्टम हेयरिंग एड भी मिलती है, और अगर आप देखेंगे तो छोटी CIC से लेकर कस्टम मशीन और रिचार्जेबल हेयरिंग एड भी यहाँ पर अवेलेबल है, जो कि स्टार्ट होती है अपने 14,000 MRP से, जो कि 8 लाख तक जाती है। हमारे यहाँ पे लेटेस्ट और डिजिटल हेयरिंग एड्स अवेलेबल होती है, जिसमें रिचार्जेबल हेयरिंग एड भी आती है, जो पेशेंट की नीड और रिक्वायरमेंट को देखते हुए सजेस्ट की जाती है, जो आपको बेस्ट प्राइस पे अवेलेबल होती है। सो प्लीज़ विजिट हेयर। वी आर लोकेटेड इन वेस्ट पंजाबी बाग नियर शिवाजी बाग मेट्रो। हम यहाँ पर हेयरिंग टेस्ट भी प्रोवाइड कराते हैं, जिसमें हमें हेयरिंग की कैपेसिटी पता चलती है और उसी के हिसाब से हेयरिंग एड लगाई जाती है। तो हमारे यहाँ पर 2 टेस्ट अवेलेबल हैं, PTA और इम्पीडेंस।